आज सबो माई पिला हमन ह चना मिजे बर जाबो। आज बिहन चल मम नहा के दुकान खोल के बैठ जाते। फिर उतने में बिलवा टूरा मन के मारिक मारा चालू हो जाते। ऐसा मत करो मेरी जान। एती हमार चितला दाई के जवारा ठंडा होत रही थे तेला देखे बर चल देता हूँ। जवारा ठंडा होत तेला देखे बर इतना जन मन के मन सकला रही थे। जवारा ठंडा होए के बाद हमार पारा के कबाड़ी टूरा मोला बुलाए बर आ जाते। फिर वही कबाड़ी टूरा सन बैठ के मैं दुकान में आ जाता हूँ। फिर उतने में कबाड़ी टूरा के बड़े भाई अपन बाबू जगन फोन लगा पैसा बरमन मारे रोवत रही थे। वो बात अलग है कि 1 रुपया नहीं मिलीस। फिर उतने में चना मीजे वाला मशीन है घलो आ जाते। घर के मनखे मन तो पहली लवई चालू कर देते। एक खरी चना हम जा रहे थे उतने में मोर नाक कान में धूर सा खुसर जाते। जैसे तैसे चना ला मींज के मैं दुकान में आ जाता हूँ। चना मींजे के बाद मोर हालत कुछ ऐसे दिखत रही थी। हमार पारा के चिड़ी माटूरा मन हम दुकान के आगू में चेथुल वाला गेम खेलत रही थी जेमा 2-4 मुटका मारे बर महूला मिल जाते। थैंक्स, लव यू।